Today, class 7th, we are starting with the section 2 of your Oxford New Pathways and of the MCB main course book. So here the story is School Breaks Up. It's written by Mr. R.K. Narayan, who is one of the most famous author who wrote books in English. But the background was always Indian. So what is this story about? It is about Swami and Friends. The book's name is Swami and Friends by R.K. Narayan. He died in 2001, was born in 1906. And it is a story of a 10-year-old Swaminathan and his experiences while growing up in the fictional town of Malgudi. Fictional means imaginary. Hani, unhone naam diya us town ko Malgudi. Swami is a student at the British established Albert Mission School, which stresses on Christianity, English literature, and the value of education in the English medium. तो ये स्वामीनाथन जो है आपको तब शायद आप छोटे रहे होंगे. A whole series used to come which was known as Malgudi Days. A wonderful, wonderful series about the experiences and adventures of Swami. And the tune went like ta na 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 ta na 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 na. Oh, it was wonderful. And so popular became Malgudi that a town in Tamil Nadu was named Malgudi. Such was the impact of the story about Swaminathan, who was in short form called Swami. So now let's read about it. School breaks up means the session comes to an end. Swami school woes are many. Woes mein uske dukh jo the school ko leke bahut zyada the. But he also enjoys life. Wo usko jeevan ko ka anand bhi leta hai. Albeit outside school with his friends. Lekin kahan enjoy karta hai? Although he enjoys outside the school. School mein nahin. Let us read about him and his friends as vacation begins after the exam. So let us read ki chuttiyan shuru hone wali hain, exam khatam ho rahe hain. With dry lips, parched throat and ink-stained fingers and exhaustion on one side and exaltation on the other, Swaminathan strode out of the examination hall on the last day. तो आखिरी दिन क्या कर रहा है स्वामीनाथन एग्जाम से बाहर आ रहा है. ही इज़ वॉकिंग आउट. स्ट्रोड आउट मीन्स वॉकिंग आउट. एंड व्हाट वाज हैपनिंग टू हिम. उसके होंठ सूखे हुए थे. गला पार्च मीन्स ड्राई. गला सूखा हुआ था. हाथों में उसके इंक जो है वो उससे हाथ गंदे हुए हुए थे. और एग्जॉशन मीन्स ही वॉज़ वेरी टायर्ड ऑन वन हैंड एंड ऑन द अदर हैंड ही वॉज एग्जाल्टेड. देर वॉज एग्जाल्टेशन मीन्स ही वॉज एक्सट्रीमली हैप्पी. वाई? बिकॉज द एग्जाम्स वर ओवर. आपको पता होना चाहिए पुराने टाइम में फाउंटेन पेन हुआ करते थे जिसमें अंदर की तरफ एक रबर पाइप होती थी और उसमें इंक जो होती थी चेल पाक वगैरह होती थी जो बड़ी पॉपुलर थी उनको भरा जाता था और उनसे लिखा जाता था. तो वो इंक जो थी कई बार उंगलियों पे लग जाती थी. कई बार बच्चों की आंसर शीट पे जो है इंक गिर के उसको स्पॉयल कर देती थी. अब तो आप ज़्यादातर बॉल पेन्स और जेल पेन्स यूज़ किए जाते हैं. So standing in the veranda, he turned back and looked into the hall and felt slightly uneasy. अब वो जब बरामदे में आ गया तो उसने मुड़ा और उसने हॉल में देखा तो उसको थोड़ा सा बेचैनी अनइजीनेस हुई. He would have felt more comfortable if all the boys had given their papers as he had done. He would have felt comfortable if everyone else, all the students had submitted their answer sheets, but they had not. 20 minutes before time. Why? Because he had submitted his answer sheet 20 minutes before time. So, with his left shoulder resting against the wall, Shankar was lost to the world. और उसका जो left shoulder था, बायां कंधा, वो wall से rest कर रहा था. किसका? Shankar का. और वो दुनिया से दूर था. वो यानी कौन से सोच में डूबा हुआ था. राजम सिटिंग अंडर द सेकेंड वेंटिलेटर बिटवीन टू थर्ड फॉर्म बॉयज़. एक राजम उनका दोस्त था जो दूसरा रोशनदान था उसके नीचे बैठा हुआ था. और उसके दोनों तरफ कौन थे? दो लड़के थे जो थर्ड फॉर्म के थे.
वो तो राइटिंग मशीन बना हुआ था, ही हैड बिकम अ राइटिंग मशीन. मनी वॉज स्टिल गेजिंग एट द राफ्टर्स. मनी जो उसका दोस्त था वो अभी भी गेज कर रहा था, मतलब निहार रहा था, अपलक देख रहा था, किसे बल्लियाँ जो होती हैं ना छत पे राफ्टर्स, उनको देख रहा था. स्क्रैचिंग हिज चिन विद द पेन, और अपना पेन से जो है अपनी ठुड्डी को जो है खुजला रहा था. द पी वॉज रिवाइजिंग हिज आंसर्स. इधर जो पी नाम का लड़का था वो अपने आंसर्स को रिवाइज कर रहा था. वन सुपरवाइजर वॉज ड्राउजिंग इन हिज चेयर. एक सुपरवाइजर घूम रहे थे अपनी अपनी इसमें चेयर पे. अनदर वॉज पेसिंग अप एंड डाउन विद एन एब्स्ट्रैक्टेड लुक इन हिज आइज. और दूसरे जो थे पेसिंग अप एंड डाउन, आगे जो है ऊपर नीचे टहल रहे थे, और उनकी आंखों में किस तरह का लुक था, एब्स्ट्रैक्टेड. एब्स्ट्रैक्टेड मीन्स लॉस्ट इन थॉट्स. द स्क्रैची नॉइस ऑफ एक्टिव नेब्स, द रसल ऑफ पेपर्स एंड द क्लियरिंग ऑफ द थ्रोट्स केम थ्रू द ब्रूडिंग साइलेंस ऑफ द हॉल. तो जो निब्स होती हैं वो लिखती हैं तो आवाज़ करती हैं, स्क्रैचिंग नॉइज़ करती हैं, उसकी आवाज़ आ रही थी. पेपर्स की रसलिंग, जो जब पेपर सरसराते हैं उसको रसलिंग बोलते हैं. एंड कोई अपना गला साफ़ कर रहा था तो ये बीच बीच में ये आवाज़ें आ रही थी जो तोड़ती थी किसे, केम थ्रू द ब्रूडिंग साइलेंस, मीन्स डीप साइलेंस ऑफ द हॉल. दे वर कमिंग थ्रू द डीप साइलेंस ऑफ द हॉल. स्वामीनाथन सडनली विश्ड दैट ही हैड नॉट कम आउट सो सून. बट हाउ कुड ही हैव स्टेड इन द हॉल लॉन्गर. उसने सोचा काश मैं इतनी जल्दी ना आ पाता, मगर देर तक मैं कैसे रह सकता था हॉल में. द तमिल पेपर वॉज सेट टू गो ऑन टिल 5 o'clock. उसका पेपर किसका था, तमिल का. जैसे आपका हिंदी का होता है वैसे तमिलनाडु में वहाँ की जो स्टेट लैंग्वेज है तमिल, उसका क्वेश्चन पेपर था जो 5 बजे तक होना था. ही हैड फाउंड हिमसेल्फ राइटिंग द लास्ट लाइन ऑफ द लास्ट क्वेश्चन एट 4:30. अब उसने क्या पाया कि वो जो है आखिरी क्वेश्चन की आखिरी लाइन को 4:30 बजे लिख रहा है. आउट ऑफ द 6 questions सेट ही हैड आंसर्ड द फर्स्ट क्वेश्चन टू हिज सेटिस्फैक्शन. 6 questions से पहला उसने अपने हिसाब से अपनी संतुष्टि के अनुसार सही लिख दिया. सेकेंड वॉज डाउटफुल, दूसरे पे उसको शंका थी. थर्ड वॉज सेटिस्फैक्ट्री, तीसरा भी संतोषजनक था. द फोर्थ ही न्यू वॉज क्लियरली रॉन्ग, चौथा तो बिल्कुल गलत थी उसने लिखा. बट देन ही डिड नॉट नो द करेक्ट आंसर. कैसे लिखता सही, उसे आंसर ही नहीं पता था. द सिक्स आंसर वॉज द बेस्ट ऑफ द लॉट. छठा आंसर तो सबसे बढ़िया. इट टुक ओनली अ मिनट टू आंसर इट. 1 मिनट लगा उसको आंसर करने में. ही हैड रेड द क्वेश्चन एट 2:40. 4:30 बजे में 2 मिनट पहले उसने वो क्वेश्चन पढ़ा. स्टार्टेड आंसरिंग अ मिनट लेटर, 1 मिनट बाद आंसर देना शुरू किया. एंड फिनिश्ड इट एट 4:30. और 1 ही मिनट में 4:30 बजे उसे ख़त्म कर दिया. द क्वेश्चन वॉज, वॉट इज द क्वेश्चन, वट मॉरल डू यू इन्फर फ्रॉम द स्टोरी ऑफ द ब्राह्मिन एंड द टाइगर. आप जो है ये जो कहानी है ब्राह्मिन और टाइगर की, उससे आप क्या नतीजा निकालते हैं कि उसके पीछे कौन सी आपको नैतिक शिक्षा मिली है, मॉरल लेसन, वट यू हैव लर्न फ्रॉम द स्टोरी. अ ब्राह्मिन वॉज पासिंग अलॉन्ग द एज ऑफ अ पॉन्ड. ब्राह्मिन जो था एक तालाब के किनारे जा रहा था. अ टाइगर हेल्ड हिम फ्रॉम द अदर बैंक. एक शेर ने, जो चीता होता है वो दूसरी तरफ था उसके तट के, और उसको उसने बुलाया, हेल्ड बने बुलाया. एंड ऑफर्ड हिम अ गोल्ड बैंगल, और उसको एक सोने का कंगन, बैंगल होता है ना कड़ा, वो ऑफर किया. द ब्राह्मिन एट फर्स्ट डिक्लाइंड, पहले तो ब्राह्मिन ने मना कर दिया, डिक्लाइन कर दिया द ऑफर, उसके प्रस्ताव को. बट वेन द टाइगर प्रोटेस्टेड इट्स इनोसेंस एंड सिंसियरिटी एंड इंसिस्टेड अपॉन हिज टेकिंग द बैंगल. लेकिन जब टाइगर ने बार बार इस बात को लेके जो है बार बार उसको प्रोटेस्ट किया कि वो तो बहुत ही इनोसेंट है, यानी निर्दोष है और उसकी सच्चा है, और उसने इंसिस्ट किया उस पर, उसका बार बार उसने इस बात पे दबाव बनाया कि वो उस बैंगल को ले ले, तो उस ब्राह्मण ने क्या किया, ही वेडेड थ्रू द वाटर. तो वो वेडेड होता है पानी में चल के जाना, तो वो पानी में चल के दूसरी तरफ चला गया. बिफोर ही कुड होल्ड आउट हिज हैंड फॉर द बैंगल ही वॉज इन साइड द टाइगर. इससे पहले कि वो अपना हाथ बढ़ा के बैंगल लेता तो टाइगर उसको निकल गया. तो अब इस स्टोरी का मॉरल बताना था बच्चों को. तो स्वामीनाथन हैड नेवर थॉट दैट दिस स्टोरी कंटेन अ मॉरल. स्वामीनाथन को लगा इसमें तो कोई भी कोई नैतिक शिक्षा नहीं है. बट नाउ ही फेल्ट दैट
इट मस्ट हैव वन सिंस द क्वेश्चन पेपर मेंशन इट. लेकिन अब उसको लगा कि होगी ज़रूर क्योंकि ये तो आपके प्रश्न पत्र में ही कहा गया है. सो ही टुक अ मिनट टू डिसाइड वेदर द मॉरल वॉज वी मस्ट नेवर एक्सेप्ट अ गोल्ड बैंगल व्हेन इट इज ऑफर्ड बाय अ टाइगर. तो जो है उसको एक मिनट लगा ये निर्णय करने में कि कौन सा मॉरल है. या तो ये है कि हमें कभी भी किसी चीते से जो है कोई सोने का कड़ा एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए, और या फिर ये लिख दे कि लव ऑफ गोल्ड बैंगल कॉस्ट वन वंस लाइफ. अपने ये जो सोने के कड़े के लिए जो प्यार था उसका उसके बदले में एक किसी को अपनी जान देनी पड़ी. तो ही सॉ मोर लॉजिक इन द लैटर. लैटर माने जो दूसरे वाला है, तो उसमें उसको ज़्यादा लॉजिक यानी उसमें तर्क सही तर्क नज़र आया एंड रोट इट डाउन. तो उसने दूसरे वाला मॉरल लिख दिया. आफ्टर राइटिंग ही लुक्ड एट द बिग हॉल क्लॉक यानी लुक्ड एट द हॉल क्लॉक हाफ एन आवर मोर. अभी देर वॉज स्टिल हाफ एन आवर टू गो. सो वॉट हैड ही टू डू फॉर हाफ एन आवर. वॉट वुड ही हैड डन फॉर हाफ एन आवर सिटिंग इन द हॉल डूइंग नथिंग. बट ही फेल्ट ऑकवर्ड टू बी द फर्स्ट टू गो आउट. बट ही डिडंट गो आउट. ही डिडंट हैंड ओवर हिज आंसर शीट एंड गो आउट बिकॉज ही फेल्ट ऑकवर्ड. मीन्स उसको अजीब लग रहा था कि मैं ही पहले क्यों जाऊँ. सो वाई कुड नॉट द अदर्स बी एज क्विक एंड प्रिसाइज एज ही. दूसरे लोग भी क्यों नहीं इतनी जल्दी आंसर लिख लेते हैं, प्रिसाइज मीन्स टू द पॉइंट लिख देते. ही हैड फाउंड इट हार्ड टू किल टाइम. अब तो उसको किल टाइम मीन्स ही डिड नॉट ही कुड नॉट पास टाइम. वाई वॉज इन द पेपर सेट फॉर टू एंड हाफ आवर्स इंस्टेड ऑफ थ्री. ये जो प्रश्न पत्र था ये ढाई घंटे का क्यों नहीं था, तीन का क्यों है. ही हैड लुक्ड विस्टफुली एट द वरांडा आउटसाइड. उसने बहुत ही जो है wistfully means to look longingly. उसने वरांडे को देखा बाहर. इफ ओनली ही कुड पिक अप इनफ करेज टू हैंडल द पेपर एंड गो आउट. काश उसके अंदर इतनी हिम्मत होती कि वो अपना पेपर देकर और बाहर चला जाता. ही वुड हैव नो मोर एग्जामिनेशंस फॉर अ लॉन्ग टाइम टू कम. और अब तो एग्ज़ाम होने नहीं थे बहुत लंबे टाइम तक, परहैप्स आफ्टर सिक्स मंथ्स. बट ही कुड डू वॉट ही प्लीज. लेकिन अब तो वो वही करता जो उसको जिससे उसको खुशी मिलती थी. रोम अबाउट द टाउन इन द इवनिंग्स एंड आफ्टरनूनस एंड मॉर्निंग्स. सारे शहर में जो जो छोटा सा उनका शहर था, जैसे अपना रामपुर है, तो वो सारा दिन घूमता. रोम मीन्स घूमना, शाम में भी, दोपहर में भी, सुबह में भी. थ्रो अवे द बुक्स और सारी किताबें फेंक देता अपनी. कमांड ग्रैनी टू टेल एंडलेस टेल्स. और अपनी दादी से को कमांड करता है, दादी कहानी सुनाओ मुझे. और बहुत सारी कहानियाँ सुनाती हूँ दादी. तो ही वॉज अ प्लेफुल गाय. ही हैड सीन अ सुपरवाइजर ऑब्जर्विंग हिम एंड हैड एट वंस प्रिटेंडेड टू बी बिजी विद द पेपर द आंसर पेपर. तो अब एक सुपरवाइजर वॉज लुकिंग एट हिम. सो वॉट डिड ही डू, ही प्रिटेंडेड. वो नाटक करने लगा एज इफ ही वॉज बिजी विद द क्वेश्चन पेपर एंड आंसर शीट. ही थॉट वाइल ही वॉज अबाउट इट ही माइट एज वेल डू अ लिटिल रिविजन. तो उसने कहा व्हेन आई एम प्रिटेंडिंग लेट मी रिवाइज माय आंसर शीट. सो ही रेड अ फ्यू लाइंस ऑफ द फर्स्ट क्वेश्चन एंड वाज बोर्ड. उसने अपने पहले आंसर जो लिखा था उसको पढ़ा तो ही गॉट बोर्ड. ही टर्न्ड ओवर द लीव्स एंड केप्ट गेजिंग एट द लास्ट आंसर. उसने पन्ने पलटे, लीव्स का मतलब यहाँ पन्ने, और जो है आखिरी आंसर को देखने लगा. ही हैड टू प्रिटेंड दैट ही वॉज रिवाइजिंग. So he was putting up an act that he was revising the question paper, the answer sheet. And for what, whom he was showing this up? To the supervisor. He kept gazing at the moral of the tiger story till it lost all its meaning. So he usko dekhta raha moral kya tha. Aur phir jo hai wo blurred ho gaya, uska sara matlab hi khatam ho gaya. He was not interested. He set his pen to work. Ab usne apna पेन से कुछ करना शुरू कर दिया. ही वेंट ऑन इम्प्रूविंग द लिटिल डैश ऑन द लास्ट लाइन इंडिकेटिंग द एंड टिल इट बिकेम एन एलैबोरेट कॉम्प्लिकेटेड पैटर्न. अब उसने क्या किया, अब उसने जो नीचे जो एंड में डैश लगा देते हैं ना कि आंसर शीट हमने आंसर्स ख़त्म कर दिए हैं, तो अब उस पर वो कुछ डूडलिंग करने लगा. और वो तब तक करता रहा जब तक कि वो काफ़ी एलैबोरेट माने काफ़ी विस्तृत एक उसमें जो है एक पैटर्न बन गया. कॉम्प्लिकेटेड मीन्स इट वॉज क्वाइट जटिल जिसको बोलते हैं. तो उसने सुंदर सा एक पैटर्न उसमें बना दिया.
When he saw two or three boys giving up the papers and going out, he felt happy. He saw some of the boys are submitting their answer sheets and he felt very happy. So he briskly folded the paper and wrote on the flap the elaborate inscription. अब जो उसका आंसर शीट थी उसको उसने फोल्ड किया ब्रिस्कली मीन्स वेरी क्विकली एंड ही रोट ऑन द पेपर ही रोट दिस एलैबोरेट इंस्क्रिप्शन मीन्स अ वेरी यू नो यू कैन से समथिंग विच डिस्क्राइबिंग समथिंग इंस्क्रिप्शन मीन्स रिटन समथिंग इन रिटन एंड वॉट वॉज दैट हिज नेम एट्सेट्रा तमिल पेपर वॉज तमिल रिटन बाय डब्ल्यू एस स्वामीनाथन First forms A section, Albert Mission School, Malgudi, which is in South India, which is in Asia. So he wrote his name and address and everything in a most elaborate manner. So he was feeling happy, oh, I am at last free. So now the bell rang in twos and threes. Ab jo ghanti baj gayi, kabhi do bar baj rahi, kabhi teen bar. The boys came out of the hall, everyone came out of the hall. It was a thorough कंट्रास्ट टू द प्रिसीडिंग थ्री आवर्स एंड जो हो रहा था वो बिल्कुल अपोजिट था कंट्रास्ट मीन्स अपोजिट प्रिसीडिंग मतलब उससे पहले जो तीन घंटे में हुआ था इट वॉज एब्सोल्युटली क्वाइट एंड देर वॉज नो नॉइज पिन ड्रॉप साइलेंस वट इज पिन ड्रॉप साइलेंस इतनी साइलेंस होती है कि एक पिन भी ज़मीन पर गिरे तो उसकी आवाज़ आए अब क्या हो रहा था अब तो भाई वहाँ बहुत शोर मच रहा था देर वॉज द डिन ऑफ एक्साइटेड चैटर डिन मीन्स लाउड नॉइज ऑफ boys talking very excitedly. What have you written for the last question? Swaminathan asked a classmate. What answer did you write for the last question? Which? The moral. Don't you remember what the teacher said in the class? Love of gold cost the Brahmin his life. Don't you remember that teacher had told us that the moral of the story was that love for gold cost the Brahmin his life. Where was gold there? Swaminathan objected. There was only a gold bangle. How much have you written for the question? Where was gold? There was a gold bangle. There's no mention of it. So he asked him, what have you written for the answer? One page, said the classmate. Swaminathan did not like this answer. He had written only a line. So वो कह रहा है मैंने तो पूरा एक पन्ना लिख मारा अब स्वामीनाथन को पसंद नहीं आई उसने तो एक ही लाइन लिखी थी What? You should not have written so much. Itna nahi likhna tha. A little later he found Rajam and Shankar. Well, boys, how did you find the paper? How did you find it? Shankar asked. Not bad, Swaminathan said. I was afraid only of Tamil, said Rajam. Now I think I'm safe. I think I may get passing marks. So Rajam keh raha hai, mujhe to bas Tamil se dar lagta tha. To ab mujhe lag raha hai ki main surakshit hoon. Aur mujhe passing marks mil jayenge. No, certainly more. A class, Shankar said. Nahi, tumhein A class milega. Look here, Swaminathan said. Some fools have written a page for that moral question. Maine kaha kuch murkhon ne to pura ek panna likh mara hai us moral question pe. I wrote only 3/4 of a page, Rajam said. Rajam ne kaha maine to 3/4 likha hai. And I only a little more than half, Shankar said. Maine to aadhe se thoda zyada. Who was an authority on these matters? Jo in mamlon mein badi zabardast uski pakad thi. Means Shankar is a very bright boy of the class. These sentence tell us. I too wrote about that length, about half a page. Lied Swaminathan as a salve to his conscience and believed it for the moment. तो अब स्वामीनाथन ने झूठ बोला कि मैंने भी लगभग इतना ही लिखा है आधा पन्ना और वो किस लिए उसको लगा कि उसके जो घाव था उसमें साल्व मलहम लगा रहा है अपनी किस पे कॉन्शियंस यानी अपनी आत्मा पे जो झूठ बोल रहा था ना एंड उसको उसने बिलीव भी कर लिया कि ऐसा ही किया है उसने यानी आधे पन्ने तक लिखा है आंसर बॉयज डू रिमेंबर दैट वी हैव नो स्कूल फ्रॉम टुमारो अब वो कह रहा है कि याद कर रहा है तुम्हें कल से स्कूल नहीं है ओह आई फॉरगॉट ऑल अबाउट इट राजम सेड वेल व्हाट आर यू गोइंग टू डू विद योरसेल्फ समबडी आस्क्ड आई एम गोइंग टू यूज़ माई बुक्स एज फ्यूल इन द किचन स्वामीनाथन सेड अब वो इतना बेचारा किताबों को हेट करता था कहता है मैं तो इन्हें किचन में अंगीठी में जला दूंगा माई फादर हैज़ बॉट अ लॉट ऑफ बुक्स फॉर मी टू रीड ड्यूरिंग द वेकेशन सिंधबाद द सेलर अली बाबा एंड 40 थीव्स एंड सो ऑन सेड शंकर तो अब शंकर ने क्या बोलता है कि मेरे पापा तो बहुत सारी बुक्स लाए मेरे लिए और मैं पढ़ूंगा उनको
जैसे सिंदबाद द सेलर, अली बाबा एक्सेट्रा. मनी केम थ्रोइंग अप हिज आर्म्स एंड वेलिंग. मनी बाहर आ गया तो वो अपने हाथ ऊपर करके बेचारा वेल कर रहा है, मतलब रो रहा है, चिल्ला रहा है. टाइम एब्सोल्युटली इनसफिशिएंट. समय तो बिल्कुल ही अपर्याप्त था. आई कुड हैव डैश्ड ऑफ द लास्ट क्वेश्चन. वो मेरा तो आखिरी क्वेश्चन ही छूट जाता. द पी अपीयर्ड फ्रॉम समवेयर विद अ ह्यूज स्ट्रीक ऑफ इंक ऑन हिज लेफ्ट चीक. अब द पी राम है उसका कुछ निक नेम है, तो वो कहीं से आया और उसके जो बायां गाल था उसके ऊपर बहुत बड़ा सा स्याही का निशान था. हेलो शंकर, फर्स्ट क्लास. अब शंकर से बात कर रहा है. क्यों भाई, फर्स्ट क्लास आएगी? नो मे हार्डली गेट 35. नहीं नहीं 35 आ जाएँ तो बहुत हैं. फर्स्ट क्लास होता है 60 मार्क्स आउट ऑफ 100. वो कह रहा नहीं नहीं 35 आएंगे. लायर, झूठे. इफ़ यू गेट फर्स्ट क्लास मे आई कट ऑफ योर टफ्ट, मनी आस्क्ड. अब मनी कह रहा है झूठ बोलते हो, अगर फर्स्ट क्लास आई तो तुम्हारी चुटिया काट दूँ. टफ्ट होती है ना जो लॉन्ग हेयर एट द बैक ऑफ द हेड ऑफ अ ट्रेडिशनल ब्राह्मण, चोटी होती है ना, वो कह रहा है काट दूँ. मतलब झूठ बोल रहे तुम. द बेल रैंग अगेन. 15 मिनट्स लेटर द होल स्कूल क्राउडेड इन द हॉल. और 15 मिनट बाद फिर घंटी बजी तो सब हॉल में इकट्ठा हुए. देर वॉज जॉय इन एवरी फेस एंड गुड फेलोशिप इन एवरी वर्ड. आखिरी दिन था स्कूल का, सब लोग बड़े खुश थे और बड़ी अच्छी अच्छी बातें एक दूसरे से कर रहे थे. इवन द टीचर्स ट्राई टू बी फैमिलियर एंड प्रेजेंट. टीचर्स भी बड़े दोस्ताना और बहुत ही अच्छे नज़र आ रहे थे. एबेनेजर जिनके एक टीचर थे, मैनी सो मनी आज, हेलो ब्लॉक हेड, हाउ आर यू गोइंग टू वेस्ट योर वेकेशन. अरे मूर्ख मूर्ख बुद्धि, अपनी छुट्टियाँ कैसे बिताओगे, कैसे उनको जो है वेस्ट करोगे, मतलब उनको जो है वो आप बर्बाद करोगे. आई एम गोइंग टू स्लीप सर, मनी सेड विंकिंग एट हिज फ्रेंड्स. उन्होंने अपने दोस्तों को आँख मारी, कहा मैं तो सोऊंगा सर. आर यू लाइकली टू इम्प्रूव योर हेड बाय द टाइम यू रिटर्न टू द स्कूल. वापस आने तक स्कूल में अपना सर, अपनी बुद्धि को कुछ इम्प्रूव करोगे? हेड का मतलब यह बुद्धि है. हाउ इज इट पॉसिबल सर, अनलेस यू कट ऑफ शंकर्स हेड एंड प्रेजेंट इट टू मी. ये कैसे संभव है सर, जब तक आप शंकर का सर काट कर और मुझे गिफ्ट ना कर दें. अ ग्रेट रोर ऑफ लाफ्टर फॉलोड दिस. उसके बाद बड़ा ज़बरदस्त एक हंसी गूंजी. तो इसका मतलब है शंकर इज़ द ब्राइटेस्ट बॉय. सेकेंड पॉइंट यू कैन राइट दैट शंकर इज़ द बेस्ट बॉय ऑफ द क्लास. देयर वुड हैव बीन रोर्स ऑफ लाफ्टर एट एनी थिंग. कुछ भी बोलने पर बड़ा हंस रहे थे सब लोग. द मूड वॉज सच, मूड ही ऐसा था. इन शेयर जॉय द ड्राइंग मास्टर वॉज ब्रिंगिंग डाउन हिज केन ऑन अ रो ऑफ फीट बिकॉज ही सेड He saw some toes growing to an abnormal length. और जो drawing master थे वो भी बड़ा खुश थे और वो ऐसी मजाक में जो है अपनी छड़ी से जो है वो पैरों पर ये कह के मार रहे थे कि अरे ये लग रहा है ये अंगूठा कुछ ज़्यादा ही लंबा हो गया है. abnormal यानी not of a normal length. तो उस पर भी सब हंस रहे थे. The headmaster appeared on the platform. अब headmaster आ गए अपने जो उनका मंच था, dais था. And after waiting for the noise to subside, और शोर के रुक जाने तक, कम हो जाने तक, subside means कम हो जाने तक वो रुके रहे. He began a short speech in which he said that the school would remain closed till the 19th of June and open again on the 20th. तो अब जो है उन्होंने एक छोटा सा एक भाषण दिया, उसमें कहा कि स्कूल जो है क्लोज रहेगा till 19th of June और 20 जून को फिर से खुलेगा. He hoped that the boys would not waste their time but read story books and keep glancing through the books prescribed for their next classes to which he hoped most of them were going to be promoted. और उन्होंने क्या कहा कि उन्होंने आशा की कि लड़के जो हैं वो अपना टाइम नहीं वेस्ट करेंगे लेकिन स्टोरी बुक्स रीड करेंगे और अपनी उन किताबों को भी देखते रहेंगे, ग्लांस करेंगे, देखना जो कि प्रिस्क्राइब की गई हैं, जो बताई गई हैं पढ़ने के लिए अपनी अगली क्लास तक, जो कि उन्हें आशा थी कि ज़्यादातर जो हैं उसमें प्रमोट हो जाएंगे, पहुंच जाएंगे अपनी अगली क्लास में, फेल नहीं होंगे. एंड नाउ अ मिनट मोर देयर वुड बी अ प्रेयर आफ्टर विच द बॉयज माइट डिस्पर्स एंड गो होम. और एक मिनट बाद वहाँ पर प्रार्थना होगी, उसके बाद लड़के अपने घर जा सकते हैं. तो इसका आप क्वेश्चन आंसर्स कर लीजिए.
Swami handed his paper much ahead of time because he was a brilliant student, right? उसको उसने छोटे सा आंसर बिल्कुल सही लिख दिया. Swaminathan lied about the length of his answer because he did not know what to write. Now the headmaster suggested that the boys read books during the holidays. Now answer the following questions briefly. Outside this examination hall, Swaminathan experienced mixed feelings. What were they and why did he feel so? Swaminathan experienced mixed feelings outside the examination hall because he was on the one hand exhausted and on the other hand he was happy because the exams were going to be over. So he was experiencing both comfort and he was confused as and agitated as well as he was facing anxiety as he was very anxious for the exam and he wasn't sure if he would succeed, but on the other hand he was happy because his exams were over. What did Swaminathan look forward to doing after he handed in his paper? Swaminathan would roam about in the town in the mornings, afternoons and evenings. He could throw away the books and listen to endless tales from his granny. Swami spent the last half hour drawing a complicated pattern on his paper. Why did he do this? You can write the answer. Please answer the question by using the first line of the question also. Like, Swami spent the last half hour drawing a complicated pattern on his paper to get some because he wanted to spend his time he wanted to spend more of his time doing something because other boys were still writing the answer sheets and he had already finished. So to get over his embarrassment he was drawing a pattern. Shankar was the cleverest of the boys. Give two pieces of evidence from the story to prove this. Shankar, as you know, was the most brilliant boy because when someone asked him what marks he would get, he said 35, to which the P scolded him as a liar. And he knew, it's not she, it's he knew that Shankar would get a first class. The second point is, Mani wants to exchange his head with Shankar to improve his intelligence. Right? So now here, trait and evidence from the story. Trait and character kya hai Swaminathan ka? He is a school going boy because he stole out of the examination hall on the last day. Mani is his closest friend. He waits for Mani to come out in the last and in the last and talks to him in the hall. He loves to be in the company of his friends. He watches his friends after he has finished his paper and chit-chats with them after the exam is over. He loves wandering around and playing with his friends. He wants to roam around the town whole day and play with his friends.
He does not like students' studies at all. To him, his books are a burden. He wants to use his books as fuel in the kitchen. ईंधन बना देना चाहता है अपनी किताबों को. But one should never do that. One should always keep one's book nicely for future reference. He is not serious about his exams. He has a careless attitude towards them. He finishes the earliest and comes out the first. So this you can do yourself. Write it in 50 to 60 words about the narration of Swaminathan about his experience to his grandmother. And then you have to write the antonyms of, say, please read this paragraph. Opposite of weak is strong, noisy, quiet, started, finished, calm, noisy, doubtful, sure, beginning, end, ordinary, extraordinary, separate, join, etc. Writing, designing a poster, you can follow the advice and do it. So this finishes your this chapter. Please do it.